రాయదుర్గం పట్టణంలోని ఆత్మగురు స్ట్రీట్ కి శ్రీ కాళ సురేశ్వర గారికి ఒక్కసారిగా చెప్పట్ల కొరకు స్వాగతం పలుకుంటున్నాం. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. انتخاب عمل میں آ رہا ہے. یہ سنتے آ رہے تھے کہ ہمارے گاؤں میں منسٹر نہیں ہوئے. الحمدللہ یہ تاریخی سیاست آج ہمارے سامنے عزت مآب منسٹر صاحب جو کہ ہمارے ریڈروپ کانسٹیٹیوئنسی کے ایم ایل اے ہیں آج ہمارے سامنے منسٹر صاحب کی حیثیت سے موجود ہیں. حاضرین دو باتیں آپ اچھی طرح ذہن میں رکھیے. کسی بھی جگہ کی ترقی کے لیے ایک ہمت والا لیڈر چاہیے اور کسی بھی جگہ کی ترقی کے لیے ایجوکیشن چاہیے. ہمت والا لیڈر, ایجوکیشن معاشرے کو ترقی کی راہ پر لے جاتا ہے. وہی دو چیزیں معاشرے میں گاؤں میں ایک اچھے نظام کو نافذ کرتے ہیں. لہذا ہمارے ایم ایل اے صاحب, آپ سبھی جانتے ہیں گاؤں کی ترقی کے لیے جن وسائل کی ضرورت ہوتی ہے, روڈ کو کشادہ ہونا, روڈ کشادہ ہو بہت ساری سہولتیں فراہم ہو جاتی ہیں. الحمدللہ وہ کام ہمارے سامنے نظر آ رہا ہے. پانی کی ضرورت ہر ایک کی زندگی کے لیے بے حد ضروری ہوتی ہے. الحمدللہ جو ہمارا بی ٹی پی پروجیکٹ ہے وہاں کے لیے بہترین پانی کا انتظام عمل میں آیا. اور حاضرین آپ کو میں بتاؤں, آج مسلمان اکنامیکلی ایجوکیشنلی بیکورڈ ہے, یہ کسی سے مخفی نہیں ہے. اکنامیکلی ایجوکیشنلی بیکورڈ ہیں تو مسلمانوں کی تعلیم کے خاطر الحمدللہ ہمارے عزت مآب منسٹر صاحب نے مائنورٹیز کے بالخصوص عورت لڑکیوں کے لیے ایک اسکول عمل میں لانے کی پوری پوری کوشش کرتے ہوئے آگے بڑھائے ہیں. ہم عزت مآب ایم ایل اے صاحب کا پرجوش استقبال کرتے ہیں. یہ لڑکیوں کی تعلیم بڑی عمدہ کام ہے. میرے مسلمان بھائیوں, آپ کو معلوم ہونا چاہیے ولیم شیکسپیئر ایک مشہور ڈرامٹسٹ ہے. ہمارے استاد محترم عبدالباری صاحب نے درس کے دوران ایک نان ڈیٹیل پڑھایا کرتے تھے, اینٹینیو سینس بونڈ. اس وقت ہمارے استاد محترم عبدالباری صاحب نے یہ کہا تھا, شیکسپیئر کا یہ قول نقل کرتے ہوئے اس نے معاشرے سے یہ کہا تھا, تم ایک تعلیم یافتہ عورت دو, میں تمہیں ایک تعلیم یافتہ معاشرہ دوں گا. لہذا لڑکیوں کی تعلیم آج معاشرے کے لیے بے حد ضروری ہے. اس قدم کو آگے بڑھاتے ہوئے ہمارے منسٹر صاحب نے بہترین قدم آگے بڑھایا ہے. اس پر ہم آپ کو کئی مرتبہ مبارکبادی دیتے ہیں. محترم حاضرین, ویسے کہنے کو بہت ساری باتیں ہمارے سامنے ہیں, وقت اجازت نہیں دیتا, نماز کا بھی وقت ہے. بس انہی چند باتوں پر میں اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے مجھے یہاں بولنے کا جو موقع دیے ہیں ان سب کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں, اور تمام ذمہ داروں کا میں پرجوش استقبال کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم جمیع مسلمانوں کو
इल्म के मैदान में आगे बढ़ने के अल्लाह तबारक व तआला हम सबको तौफीक अता फरमाए, आमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मैं इतना कॉम्प्रिहेंसिव डेवलपमेंट जो इस पीरियड में हमारे जो एमएलए साहब की और मिनिस्टर साहब की पीरियड में हुआ है, रायदुर की सियासी तारीख में, पॉलिटिकल हिस्ट्री में कभी नहीं हुआ। इतना जबरदस्त डेवलपमेंट हुआ है हर फॉर्म के लिए, हर कम्युनिटी के लिए, किसानों के लिए। जैसे हमारे अताउर रहमान साहब कह रहे थे, किसी भी चीज की तरक्की के लिए the most honorable minister sir and my favorite friend Mr. Agrawi, Mr. Sunil Agrawi and mayor and all the dignitaries on the side to be open to us. We have gathered here sir in respect of party affiliation to express our gratitude to you for the yeoman service you have done to our community, and at the same time they want to pray before you, if you permit us, some small request for your kind consideration, sir. Madhuram Samayana Kiram, जैसे कि आपको मालूम है, अंग्रेजी में एक बड़ा मकोला है, एजुकेशन इज द बैकबोन ऑफ एनी नेशन और एजुकेशन इज द बैकबोन ऑफ एनी कम्युनिटी। बैकबोन का मतलब है एजुकेटिव। एजुकेशन तालीम ही एक ऐसी चीज है जो इंसान को, कौम को, किसी मुल्क को जाकर खड़ा कर सकती है। अगर एजुकेटिव ना हो तो इंसान खड़ा नहीं हो सकता। इसी तरीके से अगर तालीम ना हो तो कोई कौम तरक्की नहीं कर सकती और ना कोई मुल्क तरक्की कर सकता है। इसी तरीके से इसमें एक और बात है, मैं इसी मोहल्ले का पैदा हुआ हूँ, इसी मोहल्ले में मेरे सब दिन तक मैं बड़ा भी हुआ हूँ। आज से 40 साल पहले सीढ़ियाँ वाले जो फखर सिंह साहब रहा करते थे यहाँ, वो कहा करते थे कि हमारे पूरे मोहल्ले में सिर्फ भूमि अब्दुल गफूर साहब, शेर खान साहब और अब्दुल रफ भाई सीढ़ियाँ वाले और वहाब खान और ऐसे गिने चुने चंद लोग ऐसे थे जो कुछ मैट्रिक वगैरह से पास हुए थे। उसके बाद यहाँ एजुकेशन बिल्कुल नहीं था। उसके बाद ये सजार कमिटी के जो सर्वे हुआ उसमें ये मालूम हुआ कि मुसलमानों के तालीमी और मार्शल आर्ट, एजुकेशनल एंड सोशल एंड इकोनॉमिकल कंडीशन ऑफ मुस्लिम फीस फॉर लेस दैन दी एसपीस एंड एसटीस। अब हमारे लोगों को एहसास हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह, आज इस मोहल्ले में हर घर में, मेरे ख्याल से हर घर में एक या दो बच्चे इंटरमीडिएट तक पढ़े हुए हैं। इसके बावजूद भी अभी कमी महसूस हो रही है, यहाँ के लोकल म्यूनसिपल उर्दू हाई स्कूल में जगह की कमी है, लड़कियाँ बहुत ज़्यादा पढ़ रही हैं। एक बात और भी याद रखिए कि यूँ कहा जाता है कि टू एजुकेट ए मैन इज टू एजुकेट एन इंडिविजुअल एंड टू एजुकेट ए वुमन इज टू एजुकेट ए फैमिली। एक आदमी को जब पढ़ाते हैं तो कहीं नौकरी करता है, पैसा कमाता है, लाता है, बच्चों को पढ़ता है, लेकिन अगर किसी औरत को अगर हम तालीम देते हैं तो वो अपने बच्चों को पढ़ाएगी, अपने भाइयों को, बहनों को और अपने ससुराल में भी तालीम देने की कोशिश करेगी। इस बात का ख्याल रखते हुए हमारे मिनिस्टर साहब ने बहुत ही एक अजीम काम किया है, वो ये कि आंध्रा में, आंध्र प्रदेश में एक जगह नंदयाल में, सिर्फ नंदयाल में एक ऐसा रेसिडेंशियल जूनियर कॉलेज है जहाँ सिर्फ लड़कियाँ पढ़ती हैं। आपकी मेहरबानी से आपने इसको सैंक्शन करवाया है, अल्हम्दुलिल्लाह राजगढ़ में भी ऐसा ही एक जूनियर कॉलेज बनेगा। हम आपको लोग इसका शुक्रिया करेंगे। इसके साथ साथ आपने अब बाल सर के पास से हमारे कोर्ट में आ गया है, अब हम पर है कि हम बाल को कैसे रिटर्न करते हैं। आपने कह दिया है कि तमाम फिर गवर्नमेंट बर्दाश्त करेगी, हम जैसे में ये काम है कि हम उसको हम जो है जगह बताएं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे काजी साहब और हमारे गांव के बड़े अमायदीन और जिम्मेदारों ने भी उसका इंतजाम कर लिया है। दूसरी बात है, सेकेंड थिंग इज वी थिंक अवर कम्युनिटी इज बिलो पॉवर्टी लाइन बी पी एल और शादियाँ तो अल्हम्दुलिल्लाह जैसे कि बोलते हैं मुसलमानों के अक्सर ज्यादा बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह
अल्लाह का मुझे अल्लाह बरकत दे रहा है, हमारी सिटी मेहरबानी है कि लेकिन हमारे घर बिल्कुल मुख्तसर है सर, यहाँ पर वेरी वेरी स्मॉल है सर, वेयर वी कांट अफोर्ड टू सेलिब्रेट और मैरिज दिस ऐसे। ऐसी सूरत में हमारे लिए एक शादी खाने की जरूरत थी, अल्हम्दुलिल्लाह ये भी काम सर के जरिए से हो रहा है, इंशाल्लाह एक और शादी खाना यहाँ बनेगा। ये बहुत सी बातें ऐसी हैं कि मिनिस्टर साहब की एक बात मैंने देखी कि सिंप्लिसिटी इज आई थिंक इट इज फॉर से जब कहीं जाते हैं, चाहे आप MLA रहें या चीफ व्हिप रहें या मिनिस्टर रहें, तब भी जब आप जाइए उनके मसरूफियत देखते हैं पेपर में के उनके मसरूफियत के बावजूद थे पहला आकर के हम जो ये करते हैं हम तुझे इंशाल्लाह जो है पूरे आंध्र प्रदेश में सिर्फ दो है, एक नंदाल में हो चुकी है और दूसरी इधर होने वाली है, उसके लिए जो है फिल वक्त जमीन की जरूरत है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे MLA साहब ने जो है हमें जो है जमीन पूछा, तो जो मस्जिद टीपू सुल्तान की जो बाईपास रोड पे जमीन है उसमें जो है अल्हम्दुलिल्लाह हमारी पूरी मस्जिद की टीपू सुल्तान की कमेटी और पूरे शहर की पूरी जमातें जो है अल्हम्दुलिल्लाह मिलके हम जो है पूरी उस कॉलेज के लिए जो है 4 एकड़ इंशाल्लाह जमीन देने तैयार है अल्हम्दुलिल्लाह। और उसके साथ साथ मुअत्तमाना जो है MLA साहब से हमारी दरख्वास्त है कि जो है उसी जमीन में फिर हमें और 1 एकड़ जो है इंशाल्लाह जमीन देंगे, जो शादी खाना हुआ है वो शादी खाना भी जो है नहीं बना, इसलिए कि जो है जो जमीन जाएगी तो जो है मस्जिद भामलानी जो है वो जो है एडजस्ट होगी, इसलिए जो है खास तौर से MLA साहब से हमारी पूरी रेंद्र के तमाम मुसलमानों की तरफ से दरख्वास्त है कि शादी खाना भी वही बनाए और जो स्कूल होने वाली है जो भी हॉस्टल वो जो है वो भी वही बनाए इंशाल्लाह। इसके पहले राजों में पुराने MLA को जीते हैं हमारे अपने मुसलमाना, हमारे अपने मुसलमाना का दो MLA भी झगड़ा कर को पहचान की मस्जिद में क्या मस्जिद में मैं भी क्या को बातें हो रहा हूँ वो मस्जिद के बारे में कितना सियासत कर को मस्जिद के जागे को कितना तकलीफ किए तो ना मालूम है, हमें बोलना नहीं ना बोलो तो भी अच्छा नहीं लगा। खुबा मस्जिद वो खुबा मस्जिद में मैं भी जा को बातों को बोल रहा वो मेंबर हमारे कहा एक्स काउंसिलर बैठ को है हमारे पैसे उनके तरफ से हमें गए और मस्जिद में जाकर बातें को बोल पा है, फिर भी उन्होंने जीते फाके यहाँ के MLA साहब ने थोड़े जिन्हें लेगा तो काम बनने नहीं दिए, उसमें बहुत मजबूरी उठाई। अब ऐसे MLA वैसे दिन हमें नहीं मैं MLA की तारीफ करने का ऐसे मैंने कहा तो हकीकत बताने को है ये MLA का निजाम को तो ये केस रखो बोलो तो वो केस क्या जरूरत है तुम्हारा काम क्या है वो कर ले जो ना आपको पैसा बोल को उनको भी उनको भी समझा को फोन भी नहीं सुने तो पुलिस वाला बोल को ना बराबर करके भेजो तो बोले सुना को ये MLA कुछ मैं देखो उसको इसके पहले निर्णय को देखो मैं कानून वाला उसके ऊपर केस रखो इसके ऊपर केस रखो वो अपनी मेरे पास रहता है ये अपनी मेरे पास रहता करने वाला भोजन देखो मैं 40-50 साल से सियासत में हूँ मेरे इसके अनुभव में भोजन MLA देखो है हर एक गाँव में भी एक टाउन में भी कॉन्ट्रोवर्शन रखो पॉलिटिक्स करे पुलिस वाला गाड़ा रख रखो मामा भी बोलना नहीं ये मीटिंग आने अच्छा नहीं रहता इसके पहले एक गाँव में पुलिस सर्टिफिकेट रहा सब कुछ कर रहा क्या करे तुम्हें सब तो मालूम है तकलीफ भी उठाए बाजार में फिर को भी वाकब है आज वोट परिचालन तुमने साथ देते हैं नहीं और किसके जरिए से ये MLA के जरिए से पब्लिक अच्छा रहना सब जगह पे अच्छा रहना गवर्नर का तकलीफ नहीं रहना वो रकम से कर लेते गए हमारे कम से कम 300 संगमा है मुसलमानों के लेकिन वो 300 संगमा में भी जरिए जने क्या करते हैं ना कुछ ना को करने वाले भी बल्ला गए उनको सब में एक रिक्वेस्ट हर इंसान संगम से फायदा उठाने वाला है तुम्हें भी फायदा उठाओ
चंद्रन बीमा भी आ रहा, स्कॉलरशिप आ रही, हर एक फायदा उठाने वाले उठा रहे, लेकिन तुम्हें मैडम नहीं उठा रहे। मैं इतनी ये कर दू, ये गवर्नमेंट है, जब से एक इंसान को 8000 रुपए अब तक पड़ी, बैग के पैसे पड़े नहीं करने वाले हमको सबको भी पड़े, दुल्हन स्कीम दी, दुल्हन स्कीम में एक इंसान की शादी हुई तो कौन तो 50000 रुपए दे रही क्या माँ, जब नहीं देते सोहर गवर्नमेंट देते सोहर दे रही क्या माँ, उस एप्लीकेशन रखो लेने फायदा उठाने डर रहे पीछे बच्चे मर रहे अपना सामने का तो ऐसा है ऐसा नहीं का तुम पूछे तो बोलेंगे इंसानों को। दुल्हन स्कीम के बारे में भी मालूम नहीं अपने को, बल्लभ जी ने क्या करें हम ना मालूम नहीं, हम ना आया नहीं, हमें अप्ले कर लिए नहीं करें उसके बारे में जरा खुला मालूम कर ले तो अप्ले कर लिए तो तुम्हें इतना फायदा उठाती, गवर्नमेंट जब देती इस फायदा तो फायदा उठाना। मैं इतनी बात बोल को मैं इस तकलीफ को खत्म करना चाहती हूँ सर, ये सब ये तुम्हें करे से देख तुमने शुक्रिया सर। ठीक सर, अगर तो सर हमारे रिक्वेस्ट में तो सर बैठे थे रिक्वेस्ट में चिकन में कर दूँ మీరందరూ ఈ రాయబృందాల్లో తెలుగుదేశం పార్టీని గెలిపించి గౌరవ శాసనసభ్యులుగా ఉన్న తర్వాత ప్రభుత్వ చీఫ్ అయి ఇప్పుడు 60 సంవత్సరాల్లో ఏ వ్యక్తి మంత్రి కాలేదు, ఈరోజు మంత్రి అయినాడు. ఇది ఒక మనకు మంచి అద్భుతమైన అవకాశం. మైనార్టీలు అందరూ కూడా బీదవాళ్ళు ఎక్కువ మంది ఉన్నారు, చెరువు తక్కువ ఉంది, ఈ ప్రాంత బీదవాళ్ళు ఉన్న మైనార్టీలు అందరూ కూడా జీవనోపాధి కల్పించాలా, వాళ్ళ జీవితాలు కూడా వాళ్ళ కుటుంబాలు కానీ వాళ్ళ పిల్లలు కానీ మంచి భవిష్యత్తు ఉండాలనే ఈ రోజు రాష్ట్రంలో నంద్యాల తర్వాత అది రాయదుర్గం కొత్త రాష్ట్రం ఏర్పడిన తర్వాత ఈ రోజు జూనియర్ కాలేజీ మన ప్రాంతానికి వస్తుందంటే ఇది విద్యరకంగా మైనార్టీ సోదరులందరూ విజయం సాధించడాలని ఈ సభకు మీకు తెలియజేస్తున్నాను. అలాగే శాజితాన మరి కల్వరస్థాన్ మీకు కాంపౌండ్ వాళ్ళు ఇవన్నీ దాదాపు 20 కోట్ల రూపాయలు. ఏ నాయకులైనా మైనార్టీలు వాడుకొని ఏ నాయకులైనా మైనార్టీలకు చెప్పి చేసింది చరిత్ర ఉందా అని మిమ్మల్ని సభముగా నేను తెలియజేస్తున్నాను. అంటే మనం బాగుండాలా, మన కుటుంబాలు బాగుండాలా, మన పిల్లలు బాగుండాలా, మన జీవితాలు బాగుండాలా, మీరు ఆర్థికంగా అభివృద్ధి చెందాలని ఆశించే నాయకులు కూడా మనం కూడా మీరు అందరూ కూడా 5 కోట్లు నమాజ్ చేస్తారు. ఇలాంటి మంచి మనిషిని మనం ఒక్కసారి అలా ఇంకా మంత్రి బాగుండాలా, మా ముఖ్యమంత్రి బాగుండాలా, మీద పిల్లలకు ముఖ్యమంత్రి గారు 50,000 రూపాయలు ఇచ్చి ఈ రోజు పెళ్లికి కానుకగా ఇస్తా ఉన్నారు. ఇలాంటి నాయకులు రాష్ట్రం విడిపోయిన తర్వాత ఈ రోజు కేంద్రంలో మనకు అన్యాయం చేసినా కూడా ఏ ఒక్కరికి తక్కువ కాకుండా దాదాపు గౌరవ ముఖ్యమంత్రి గారు 42 పథకాలు ఈ ప్రజలకు అందిస్తున్నారు. ఎందుకంటే మన ప్రాంతం అభివృద్ధి చెందుతున్న మన కోసం పాల్పడే నాయకులకి మనం అభిమానం చూపించాలా, మనం సహకారం అందించాలా. దులాన్ పక్కంలో 3 ఇయర్స్ అయింది. అక్కడ